अस्सलामुअलैकुम, क्या हाल है दोस्तों? कैसे हो? ठीक ठाक हो? उम्मीद करता हूँ सब कुछ ठीक ठाक होंगे। आज एक नए वीडियो आपके साथ शेयर करता चला हूँ। ये एक देना है ईसुज़ू मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। है ईसुज़ू। अच्छा जी, ये देखो इंजन और हैश वन इंजन है। ये ज़्यादा साउंड दे रहा है, बहुत साउंड दे रहा है। जब स्टार्ट करते हो तो साउंड दे रहा है। तो हमने जब चेक किया तो हमारे को ऐसा लगा कि ये पावर स्टीयरिंग का आवाज़ है। लेकिन मैंने उसके साथ क्या किया, इसके लिए एक मैंने प्लेट बना के रबड़ दे के इसको बंद कर दिया कि ये शक हमारा दूर हो जाए कि इसका प्रॉब्लम पावर स्टीयरिंग का है या साउंड इंजन का है या किस चीज़ का है। चलो मैं आप लोगों को सुना देता हूँ कि इसका ये साउंड किधर से आ रहा है, किस चीज़ का है। अच्छा जी, ये देखो ये गाड़ी हमने स्टार्ट कर दी है। अब देखो सुनो इसका साउंड कैसे आ रहा है। गाड़ी का साउंड आ रहा है। अच्छा, फिर आप लोगों ने क्या करना है, आप लोगों ने इसका बेल्टिंग खोल देना है। इसका बेल्टिंग खोल के फिर दोबारा ये चेक कर देना है कि इसका क्या मसला है, किस चीज़ का साउंड आ रहा है। ये साउंड किस चीज़ का है, मैं आप लोगों के साथ इसका भी शेयर करता चलो। अच्छा, ये देखो ये बेल्टिंग मैंने निकाल दी। अभी जाके स्टार्ट करते, देखो साउंड दे रहे कि नहीं दे रहे। देखो पावर स्टीयरिंग निकाल के इसको एक प्लेट लगा दिया है। इसको स्टार्ट करके देखते। अब ये देखो स्टार्ट कर दिया मैंने। अभी वो साउंड बिल्कुल ख़त्म हो गया है। साउंड इसका जो था वो बिल्कुल ख़त्म हो गया। वो साउंड किस चीज़ का है? एयर पंखे का, वाटर पंप का, वाटर बॉडी का साउंड है। वाटर बॉडी जो है ना उसका साउंड है और पंखे का भी साउंड है, दोनों का। ये एक छोटी वीडियो थी, मैंने आप लोगों के साथ शेयर करनी थी। आप लोगों के साथ शेयर तक चलूँ। मैं इधर सऊदी अरब में काम कर रहा हूँ। सऊदी अरब में रियाज़ में फिर हमारा लोकेशन जो है सनैया लुलू में हमारा वर्कशॉप है। आप लोग जितने भाई भी है सऊदी अरब में, जिसका भी गाड़ी में फॉल्ट है वो आके बिल्कुल फ्री चेकिंग करवा सकते हैं। उसका कोई कॉस्ट नहीं है। आके चेक करवा के तसल्ली कर सकते हैं। फिर बाकी आप लोगों को मर्ज़ी है हमारे पास काम करवाने, बाहर करवाने। लेकिन इंशाल्लाह हम मैं जो है आप लोगों के को जो फॉल्ट भी है मैं आपको निकाल के इंशाल्लाह आप लोगों के साथ शेयर करता रहूँगा। तो ये एक छोटी वीडियो थी, मैंने आप लोगों के साथ शेयर करनी थी। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को पसंद आएगा। इस तरह की वीडियो आपको मैं लाता रहूँगा इंशाल्लाह। हर मसला जो भी हो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। बस आप लोगों से दरख्वास्त है कि मेरा चैनल लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़, बाय बाय।